ज़िंदगी में जो मज़ा घोड़े बेच के सोने का है वो मज़ा कहीं नहीं है। और मैं तो वैसे भी सिर्फ सोने के लिए पैदा हुआ हूँ। हे भगवान, इतनी सुकून की नींद मुझको दी है, इतनी सुकून की नींद कि बस पूछो मत। मैं ऐसे ही सोता रहूँ, आराम ही आराम है ज़िंदगी में। इतना आराम तो किसी को नहीं। एक आदमी काम पे लगाया है वीडियो बनाने को। आराम।